जब समय ने भी आंख नहीं खोली थी तब वो जग रहा था। सनातन धर्म की पहली नींव वही शेषनाग था। सोचो कितना पौरुष होगा उस महाशरीर में, जो स्वयं पालनाहार को संभले क्षीर सागर के नीर में। विष्णु की शैया बना वो निडर होकर लेटा है, भक्ति और शक्ति का वो एकलौता बेटा है। उसके हजार मुखों से विष नहीं वेदांत निकलता है, पर जो धर्म से टकराए वो उसके विष में पिघलता है। गरुड़ भी नमन करता है उस नागों के ईश को, जिसने छत्र बना के ढका परमेश्वर के शीश को। नमस्ते अस्तु सर्पेभ्यो ये के च पृथ्वी मनु, ये अंतरिक्षे ये दिवितेभ्यो सर्पेभ्यो नमः। त्रेता में वो लक्ष्मण बना, क्रोध का अवतार था। 14 वर्ष नहीं सोया, आंखों में अंगार था। मेघनाद जैसा योद्धा उसने एक क्षण में मार गिराया। शेषनाग के क्रोध ने लंका को शमशान बनाया। द्वापर में वो बलराम बना, कंधे पर हल था। उसकी भुजाओं में हाथियों का नहीं पर्वतों का बल था। जरासंध को पटका, भीम को गदा सिखाई। शेषनाग ने मानव रूप में भी अपनी प्रभुता दिखाई। वो त्यागी भी है और वो ही विनाशक भी, वो रक्षक भी है और वो ही भक्षक भी। अवतार सहस्त्रवन अनंत काल, पाताल का राजा मृत्यु का जाल, जिसके मस्तक पर टिका ब्रह्मांड है वो शेषनाग साक्षात प्रचंड। सहस्त्रवन अनंत काल, पाताल का राजा मृत्यु का जाल, जिसके मस्तक पर टिका ब्रह्मांड है वो शेषनाग साक्षात प्रचंड। ये धरा का भार नहीं, ये सनातन का मान है। जिसे फन पर उठाया वो शक्ति का विमान है। सृष्टि के आरंभ से वो सत्य बनकर डटा है। अधर्म के बादलों को चीरती वो काल की घटा है। वेदों का सार युग वो आदि गुरु कहलाता है, जिसकी कुंडल में ये समय चक्र भी घबराता है। वो हिलता है तो युग बदल जाते हैं, महापापी भी उसके तेज से गल जाते हैं। पाताल के सिंहासन पर वो धर्म का पहरेदार है। उसकी एक फूंकार में छिपा पूरा संसार है। शिव का तांडव जब शुरू होगा तब प्रलय का नाद बजेगा। शेष के मुख से काल अग्नि का वो खौफनाक ताज सजेगा। वो संकर्षण बनकर खींचेगा सृष्टि की हर एक सांस को, अपने विषैले धुएं से भर देगा इस नीले आकाश को। सूर्य बुझेगा, तारे टूटेंगे, सब कुछ हो जाएगा शून्य। जब ब्रह्मांड जलेगा तब केवल वो ही होगा पूर्ण। वो आदि का शोर है और अंत की खामोशी भी। पहचान ले मूर्ख, वही महाकाल का पड़ोसी भी। युग आते हैं युग जाते हैं, पर वो स्थिर है। सनातन का वो पहला अध्याय और अंतिम सच है।